लगाने पंप से। में मॉडिफिकेशन करके और टर्बो लगाने से हम ट्रैक्टर को 100-150 हॉर्स पावर तक का बना सकते हैं। अच्छा, 150 हॉर्स पावर तक पहुंचा सकते हैं। बिल्कुल तिगुना कर सकते हैं हम एक मतलब केवल प्लंजर का साइज बढ़ाने से और टर्बो लगाने से, पंप से। में मॉडिफिकेशन करके और टर्बो लगाने से हम ट्रैक्टर को 100-150 हॉर्स पावर तक का बना सकते हैं। अच्छा, जैसे अगर कोई ट्रैक्टर 100-150 एचपी का बन गया, आपने बना लिया उसको, हाँ। तो उसकी जो रोड स्पीड आती है वो भी आप ज्यादा कर लेते हैं, वो कैसे करते हैं? जो हम उसकी हॉर्स पावर बढ़ाते हैं उससे रोड स्पीड पे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसका सिर्फ फर्क पड़ता है उसके टॉर्क के ऊपर, जो खेत में जोर Backup लगाता है torque, ट्रैक्टर जोर, में, हाँ। हाँ उस पे फर्क पड़ता है। अगर हमें स्पीड इंक्रीज करनी है तो हमें आरपीएम मीटर जो होते हैं गाड़ी बाइक में हर एक चीज में होते हैं, तो वो इंक्रीज करने पड़ते हैं, या टायर साइज इंक्रीज